हेलो दोस्तों, मैं आपको आज नई गन के बारे में जो वीडियो बना रहा हूँ वो है आज की मेरी नई गन। तो ये गन आपको आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये गन कहाँ बनी हुई, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि ये सब वुडन स्टॉक लग की इंडियन गन है। तो आप गलत हो। ये गन इंडियन नहीं है। ये गन जर्मनी में बनाई हुई वायरॉक HW90 मॉडल 90.22 कैलिबर की बंदूक है, मतलब एयरगन। और जो इस एयरगन की गोली है बहुत ही हैवी पैलेट्स है, जो कि बहुत स्पीड में शूट करती है। इंडियन एयरगन की अभी कोई बात नहीं चलती, इंडियन एयरगन जैसे भी कोई यूज़ नहीं करता है आजकल। इंडियन एयरगन नहीं, अभी हम इम्पोर्टेड एयरगन यूज़ करते हैं। वैसे भी हमारे घर पे बहुत सारी एयरगन है, बंदूकें हैं, राइफल्स है, वो भी पूरी इम्पोर्टेड है। एक भी गन इंडियन नहीं है हमारे पास। हम आपको भी मेरे गन्स का कलेक्शन दिखाने जा रहे हैं। ये है .22 की बंदूक, ये भी .22 की है। ये 12 बोर की बंदूक है, ये भी 12 बोर की और अंडर है। ये 45 पिस्तल है, ये माउजर C96 है, ये टोक्यारो की पिस्तल है, और ये कोल्ड की रिवॉल्वर उनका है रे। 270 राइफल ऑटो लोडर 12 बोर, 3006 राइफल पल्थर एयरगन, 30 कार्बाइन फुल ऑटोमेटिक। जो कि आपने सब गन्स देखी है वो आपको पूरी इंडियन नहीं है, उसमें से एक गन भी इंडियन नहीं है, क्योंकि हम लोग पूरे इम्पोर्टेड गन यूज़ करते हैं। तो चलिए आइए हमारी गन पे। ये गन बहुत ही ख़ास तरह से बनाई गई है, जो कि बहुत ही अच्छी तरह से बनाई गई है। यह गन का भी मैं आपको पूरा स्कोप कैम का ये सब बताने जा रहा हूँ। सो अगर आपको 1 मिनट के लिए रुकना पड़ेगा। ये रहा उसका स्कोप का फुटेज, जो कि कैमरे में ब्लर आ रहा है। ये गन की जो मज़ेदार बात है वो है, ये बहुत ही हल्की नहीं है पर वजनदार है। पर ये मज़ेदार बात है कि ये बहुत स्पीड में शूट करती है, जो कि अराउंड 15 ग्रेन के आसपास की गोलियां फटाफट शूट करती है। ये गैमो की पैलेट से दिखाता हूँ आपको। ये जो गोलियां है, ये देखिए, ये इसकी एक पैलेट है, बहुत ही डबल जैसी दिखती है, बहुत ही अच्छी है। इसके अंदर का होल बहुत ही बड़ा है ताकि ये शूट करे बहुत स्पीड में। और इसमें 250 गोलियां है, बहुत ही स्पीड वाली गोलियां है। और इसका ये है उसका रियर साइड, जो कि एकदम इंडियन गन की जैसा है। और इसका फ्रंट साइड, और ये इसका स्कोप। ये स्कोप का नाम है टेस्को 4x40 हंटिंग स्कोप है, ये भी शिकार के लिए यूज़ करते हैं। और इसका जो ट्रिगर है बहुत ही सॉफ्ट है, यानी कि साधारण सा उंगली भी रखा तो सट करके निकल जाता है। और ये उसका लॉकिंग अनलॉकिंग सिस्टम है। अगर आपने लोड की होगी तो आपको शूट करना होगा तो आपको ये प्रेस करना पड़ेगा। अगर आपने लोड किए पर आपको वापस लॉक करना है तो सिर्फ आपको पीछे करना होगा, ऐसा। तो आपको अगर मेरी गन पसंद आई हो तो मेरे और वीडियो भी पसंद आई हो तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। मैं आपका दोस्त अभिषेक आपको हर रोज नए नए वीडियो भेजूँगा। ओके, चलो बाय।